आज हम आपको चिकन पकाने का तरीका सिखाएंगे। सबसे पहले चिकन को काटना है, उसके बाद मसाले को अच्छी तरह से तैयार करना है। मसाले का पूरा तरीका आप लोगों ने सीखना है। यह देखो, फिर गोश्त को अच्छी तरह से मसाला देना है। फिर इसको अच्छी तरह से सेट कर लिया मैंने। फिर इसको रख दिया पकाने के लिए। जब अच्छी तरह से पक जाए तो फिर इसको निकालना है। ये देखो, आपने देखना है बहुत अच्छी तरह पक गया है, बहुत मज़े का बना है। और सब्सक्राइब करना है मेरे चैनल को।